अच्छा सुनो, सब्सक्राइब करते वक्त ना घंटी बजा देना। हेलो दोस्तों, ये है मेरा पहला माइक। इससे पहले मैंने कोई माइक नहीं खरीदा। मैंने अभी चैनल स्टार्ट किया है, तो आइए मैं दिखा देता हूँ। इसका प्राइस है 1115 रुपये। ये मुझे 1115 रुपये का पड़ा है, क्योंकि इस पर छूट चल रही थी अमेज़ोन पे। बोया बाई M1, ये है बोया बाई M1। दोस्तों, मैंने इसका पैकिंग पहले ही खोल रखा था, क्योंकि मैंने यूज़ करके देखा था, तो मैं इसलिए अब वीडियो बना रहा हूँ तुम्हारे लिए। देखे ज़रा, ये है इसका बिल 1115 का। इसको हम साइड में रख देते हैं। और ये है बोया बाई M1। देखो दोस्तों, ये है बोया बाई M1, अमेज़ोन से खरीदा है मैंने। और देख लेते हैं इसके अंदर क्या क्या चीज़ें हैं। ये एक छोटी सी मेनू गाइड, इसे आप देख सकते हो कैसे लगाना है, कैसे क्या करना है। इसको यहाँ लगा देते हैं। और ये है इसका कार्ड, और इसके अंदर है एक ये जेली टाइप में है कुछ। और इसके अंदर है एक पिन, चिमटी बोल सकते हैं इसको आप कॉलर माइक जहाँ कॉलर में लगा के वहाँ पे लगा सकते हो। और इसके अंदर है एक बैटरी और कैमरे में लगाने का जैक, इसको कैमरे में एडेप्ट कर सकते हो। और ये है इसकी बैटरी। तो आइए माइक देखते हैं हम। तो दोस्तों, ये है बोया बाई M1। जी हाँ, देखिए, ये वाकई बहुत अच्छा माइक है। इसमें आपको 20 मीटर का केबल मिलता है। 20 मीटर नहीं, 20 फुट का केबल मिलता है आपको इसमें। सॉरी, 20 मीटर बोल दिया। तो इसको खोलते हैं। ये बहुत लंबा है, इसको फ़ोन से एक साइड फ़ोन चला सकते हो आप। ये ऐसे खोला जाएगा, और यहाँ पे इसमें बैटरी लगाई जाएगी। और ये देखिए, इसमें बैटरी लग चुकी है। मैं इसका कैप बंद कर देता हूँ। देखिए, कैप बंद हो गया है। इसमें आपको 20 फुट का केबल मिलता है। देखना कितना लंबा है, आप काफ़ी दूर तक रख सकते हो इसको। दोस्तों, मैं इसको स्मार्टफोन करके मोबाइल में कनेक्ट करता हूँ। दोस्तों देखो, मैंने अब इसमें कनेक्ट कर दिया है। अब जो आप ऑडियो सुन रहे हैं, ये बोया बाई M1 से है, और जो पहला ऑडियो सुन रहे थे वो मेरे मोबाइल के कैमरे से थी। तो देखना दोस्तों, अब ये ऑडियो इससे है बोया बाई M1 के माइक से। और इसमें 2 स्विच है, एक में आप कैमरे में लगा सकते हो, एक आप अपने स्मार्टफोन में लगा सकते हो। फिलहाल मैंने स्मार्टफोन पे किया हुआ है। तो देखना ऑडियो कैसे आ रही है। दोस्तों, सबसे अच्छा है ये माइक 1100 रुपये के आसपास सबसे अच्छा माइक है, क्योंकि इसकी ऑडियो सबसे अच्छी आती है। मैंने पहली बार ख़रीदा, मैंने इससे पहले कोई माइक नहीं ख़रीदा। तो आप खुद देख सकते हो आप इसकी ऑडियो कितनी अच्छी आ रही है। और हाँ, सबसे पहले इसे ख़रीदने से पहले अगर आपको ख़रीदना है तो आप किसी से देख सकते हो, नेट पे अमेज़ोन पे देख सकते हो,
मैं लिंक दे दूंगा नीचे, लिंक से ले सकते हो आप। और इसमें ऑडियो जैक है, इससे आप कनेक्ट करके कैमरे में लगा सकते हो।